हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास फ़ोन है जियो का। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, अगर इस जियो फ़ोन का बैटरी कनेक्टर, जहां से दोस्तों बैटरी कनेक्ट होती है तो इसे बैटरी कनेक्टर बोलते हैं, तो अगर ये ख़राब हो गया तो आप इसे किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा दोस्तों, वीडियो में पूरा एंड तक बने रहना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना है दोस्तों। अगर आपको इस वीडियो से फ़ायदा होता है तो लाइक तो बनता ही है यार दोस्तों। एक तो ये देख लीजिए, हमने रिमूव किया हुआ है इसका जो एक कनेक्टर है। मैं आपको इसमें बता देता हूँ, जो इसका एक कनेक्टर था दोस्तों, ये बहुत ही लूज हो गया था। जैसे बैटरी लगा रहे थे तो ये अंदर चले जा रहा था, तो उसके बाद जब भी बैटरी हिल रही थी तो फ़ोन ऑफ हो जा रहा था। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों स्टेप बाय स्टेप ये जानेंगे कि इसका कनेक्टर कैसे रिपेयर किया जाता है, कैसे चेंज किया जाता है। तो ये हमारे पास दूसरा बोर्ड है जियो का ही, तो इसका कनेक्टर हम इसमें लगाएंगे। और आप नया भी लगा सकते हैं दोस्तों, मेरे पास नया है नहीं तो मैं इसका लगाऊंगा, इसका इसमें चेंज करूंगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसको ये निकाल देते हैं और सबसे पहले इसका कनेक्टर निकालेंगे हम। हल्का सा इसमें पेस्ट लगाएंगे। ये पेस्ट लग गया है दोस्तों, तो उसके बाद हम इसको रिमूव करेंगे। सिंपली दोस्तों आपको हॉट गन लेनी है और इसको ऊपर की तरफ से हीट ना करिए, क्योंकि ये दोस्तों जल भी सकता है ये। तो इसको नीचे की तरफ से हीट करिए हल्का हल्का सा। तो ये देख लीजिए दोस्तों, सिंपली हमारा निकल चुका है। तो हल्का सा इसमें हम पेस्टिंग करेंगे। तो इसमें तो दोस्तों पेस्ट है ही, तो इसमें पेस्ट करने की ज़रूरत है नहीं। तो सिंपली दोस्तों जैसे आपने इसमें कनेक्ट कर देना है, यहाँ पे से ऐसे रख लेना है पहले से। उसके बाद दोस्तों आपको हीट कर लेना है वैसे सेम नीचे की तरीके से। दोस्तों ऊपर से हीट मत करिए, क्योंकि ये काफ़ी स्मूथ होता है, तो ये पूरा जल जाता है, तो इसीलिए। तो आगे को भी देख लिए थोड़ा सा।
तो दोस्तों इसको लगाने के बाद इसको हिलाना नहीं है कुछ सेकंड तक, ताकि जो हमारा ये पेस्ट है दोस्तों, ताकि ये सूख जाए, तो उसके बाद ही आपको हिलाना है, क्योंकि इससे पहले मैंने इसको हल्का सा हिला दिया था तो ये निकल गया था। तो थोड़ा सा ठंडा होने दें, उसके बाद ही इसको निकालें। तो आई थिंक अब चिपक गया हुआ है। तो ये देख लीजिए दोस्तों, पूरी तरीके से सेट हो चुका है। अभी भी थोड़ा सा गर्म है, तो इसे पूरी तरीके से सेट होने दें। तो दोस्तों सिंपली इस तरीके से आप जियो का बैटरी कनेक्टर को रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये देख लीजिए एकदम अच्छे से देख लीजिए, बिल्कुल भी नहीं हिल रहा। तो इस तरीके से दोस्तों आप बैटरी कनेक्टर को रिप्लेस कर सकते हैं, उसका सोल्यूशन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना है दोस्तों। और वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।